तो दोस्तों आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं फ्लिपकार्ट के ब्लूटूथ स्पीकर का। तो हम इसके बारे में डिटेल में बातें करेंगे और इसका वाटर टेस्ट भी करेंगे। तो इसके लिए आप सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों बॉक्स ओपन हो चुका है। तो इसमें सबसे पहले हमें फ्लिपकार्ट का कार्ड मिलता है। तो उसके बाद हम देखते हैं कि बॉक्स में और क्या क्या है। दोस्तों इसमें हमें मिलता है यूएसबी का केबल। जी हाँ दोस्तों, टाइप सी केबल इसमें नहीं है, तो हमें इससे ही काम चलाना पड़ेगा। तो तो दोस्तों इसके बाद आ जाता है कंपनी का कार्ड, जिसे कोई नहीं पढ़ता। उसके बाद हमारा आ जाता है प्रोडक्ट फ्लिपकार्ट स्मार्ट वाई स्पीकर। तो दोस्तों आज हम इसकी पूरी डिटेल में रिव्यू करने वाले हैं। इसके लिए आप लास्ट में बने रहिए। तो दोस्तों इसका लुक बहुत ही अच्छा लग रहा है और ये 999 में मिला। जी हाँ दोस्तों, ऑफर में ये हमें 999 का मिल जाता है एवं इसका लुक भी बहुत ही अच्छा है। तो दोस्तों इसमें है, पहले हम नॉर्मल सॉन्ग चलाएंगे, उसके बाद इसका वाटर टेस्ट भी करेंगे। आज मैं बूंद बूंद मैं जल ना लूं जब तक तेरे साथ में, चांद तक मैं चल ना लूं। हाँ मेरे पास तुम रहो, जाने की बात ना करो मेरे साथ।